तो ये 7 साल की गुड़िया है, मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा। ये अच्छे से ट्रैक्टर चला लेती है, इसकी वीडियो पड़ी हुई है। महिंद्रा हाउ के नाम से अक्षय भाई का जो है यूट्यूब चैनल है, उस पर आप इस गुड़िया को अच्छे से ट्रैक्टर को ऑपरेट करते हुए देख सकते हो, जबकि 7 साल का बच्चा नहीं चला पाता। तो आज सबसे पहले हम इसका सम्मान करेंगे, और सम्मान के लिए मैं आदरणीय मेरे चाचा जी हैं योगेंद्र कादियान जी, उन्हें आमंत्रित करना चाहूँगा इस गुड़िया को एक छोटा सा गिफ्ट दें। कुबोटा ट्रैक्टर टॉय मॉडल, ये कुबोटा का जी 4x4 टॉय मॉडल है। लो जी, ताली बजा के जी एक बार जरूर इस गुड़िया का जो है